अगर एक ग्रेनेड आपके पैरों में आके गिरा तो आप अपनी जान बचाने के लिए क्या करोगे? आप कहोगी कि मैं उसे उठाकर अपने आप से दूर फेंक दूंगा। लेकिन कान खोल के सुन लो, ऐसा करने से पहले ही आप बम, क्योंकि जब कोई ग्रेनेड का पिन खींच के फेंकता है तो मौत की गिनती चालू हो जाती है, क्योंकि ज्यादातर टाइम ग्रेनेड में 4 सेकंड का होता है। यानी जब तक आपके पैरों में ग्रेनेड गिरेगा उसका फटने का टाइम 1 सेकंड रहेगा, और 1 सेकंड में उसे उठाकर दूर फेंक देना नामुमकिन है। लेकिन 1 सेकंड में नॉर्मल आदमी 4-5 मीटर जरूर भाग सकता है। तो आप यही करना और भाग के लेट जाना, और जब ग्रेनेड फटेगा तो आपको लगने का चांस कम रहेगा, आप बच जाओगे।